स्वागत है आपका मेरे साथ। मैं दीपक जोशी जुड़ गया हूँ आपके साथ लेके एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। आज की वीडियो में दिखाते हैं दोस्तों आपको हमारे पहाड़ों में होने वाले कुछ छोटे छोटे जीवों को, जिनको देख के आपको अच्छा लगेगा और पता चलेगा कि पहाड़ों में किस किस तरीके के जीव होते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो, चलते हैं पहाड़ की ओर। तो दोस्तों अब हम जा रहे हैं जंगल की ओर। आप पीछे से देख सकते हैं खतरनाक जंगल लग गया है और इसी जंगल में बहुत सारे, मैं आपको स्पेशली बताना चाहता हूँ, जोंक होते हैं जो कि छोटे छोटे होते हैं और वे खा भी देते हैं, कहीं पर काट देते हैं जिससे कि ब्लड भी निकल जाता है। तो हम मूलतः जोंक को ही आपको दिखाने के लिए इस जंगल में जा रहे हैं, तो जाना ही पड़ेगा। खतरनाक जंगल है और आज हम दो लोग हैं, मेरे साथ चल भाई कैमरामैन विनोद दुमका भी जुड़े हुए हैं। तो चलते हैं आगे की तरफ। दोस्तों हम फिर बढ़ रहे हैं आगे की तरफ और आप देख सकते हैं बिल्कुल कोहरे से बंद हो चुका है यह पूरा क्षेत्र। आजकल भी ठंडा यहाँ का मौसम है और घना जंगल है, उनके बीच जंगली जानवरों का सामना भी करना पड़ सकता है। उनके बीच हम जा रहे हैं आगे की ओर और लगातार पहुंच जाते हैं उस स्थान में जहां बहुत सारे जोंक पाए जाते हैं। ये देखिए पूरा दृश्यता मैं आपको बताऊं 100 मीटर से भी कम रह गई है इस जगह की इस समय। बहुत घना कोहरा और पूरा छोटा सा रास्ता और रास्ते में भी जोंक ही जोंक। बड़ा संघर्ष के साथ हम इस विश्लेषण को आपके लिए तैयार कर रहे हैं। ये देखो पहला जोंक हमको दिख चुका है। ये देखिए आप यहाँ पर, ये रास्ते में किस तरीके से हमको ढूंढने के लिए लगातार कोशिश कर रहा है और अनुमान लगा रहा है कि हमारी आवाज किस साइड से आ रही है। ये देखिए हाथ में ले लिया है मेरे भाई ने, बिल्कुल इतना छोटा, और इसको पता चल चुका है यहाँ कोई लोग हैं और हमारी आवाज को बड़ी जल्दी से सुन रहा है और ये उसको हमको खाने के लिए, हमारा ब्लड पीने के लिए लगातार कोशिश करेगा और इसका भी एक संघर्ष लगातार चलता रहेगा। लेकिन हम इसको ऐसा करने नहीं देंगे क्योंकि यह जहाँ पर काटता है वहाँ पर ब्लड निकल जाता है। दोस्तों आज का ये विशेष विश्लेषण हम आपको दो लोग मिलकर दिखा रहे हैं। मेरे साथ जुड़े हुए हैं मेरे छोटे भाई विनोद दुमका जी। हेलो दुमका जी बताइए। हाथ में जोंक लगी हुई है, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग। बहुत बड़ा मजा आ रहा है यहाँ पे। ये बड़ा जंगल है और जंगल में चल के जो दुमका जी आपको कैसा लगता है? यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है, मौसम काफी अच्छा दिखाई दे रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं चारों तरफ कोहरा ही कोहरा पड़ा हुआ है और काफी इंटरेस्टिंग ये ब्लॉग आज का हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। जैसे कि बड़ा मजा आ रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों देखो आप कितनी जोंक यहाँ हमको मिल गई है। ये देखो मेरे भाई के हाथ में है और बहुत ही खतरनाक ये जोंक, बिल्कुल इतनी छोटी हैं और ये बहुत ज्यादा ब्लड निकाल देती हैं। ये जीव के बारे में आपको बताना चाहूंगा, ये छोटा छोटा बरसात के मौसम में ही आता है और सीजनों में यह विलुप्त हो जाता है। और जैसे इसमें तो हड्डी भी नहीं है। हाँ, ये सपाठी ने बताया कि इसमें तो हड्डी भी नहीं है। ये कौन सा जीव है, एक जीके का क्वेश्चन भी बन सकता है जिसमें हड्डी नहीं होती है। उसका आंसर यही होगा दोस्तों, जोंक, जो बिन हड्डी का जीव होता है और ये उत्तराखंड हिमाचल के पहाड़ों में खूब पाया जाता है। तो कैसी लग रही है आपको हमारी यह छोटा सा जीवों के विश्लेषण? अगर अच्छा लग रहा है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारी वीडियो में कमेंट कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। ये देखिए पैर में चल चुका है और वह खाने की सोच रहा है। क्या इनका भी एक अजब भी अजूबा है यह अपने आप में। अब यहाँ पर ये सब जोंक हमने डाल दिए हैं, यहीं पर से हमको मिले भी थे। दोस्तों अब मैं जा रहा हूँ गधेरे की ओर और मेरे थोड़ी सी 100 मीटर दूरी में एक गधेरा है जहाँ मैं जा रहा हूँ और आजकल बरसात के मौसम में उसमें पानी भी आया हुआ होगा और देखते हैं गधेरे के क्या हाल चाल हैं।
और उसी गधेरे में मैं दोस्तों आपको पहले ही बता दूं, सबसे ज्यादा जोंक उसी गधेरे में पाए जाते हैं और हम लगातार उसी गधेरे की ओर जा रहे हैं। बिल्कुल कोहरे से बंद यह गधेरा बस आने ही वाला है और हम उसकी तरफ बढ़ते जा रहे हैं। आप देख सकते हैं गधेरे में बड़ा अच्छा हुआ है इसमें मौसम भी और हरा भरा भी, लेकिन इस गधेरे के चारों तरफ जंगली जानवर बहुत सारे रहते हैं। अगर किसी भी जानवर के से हमारी मुलाकात होती है, अगर एकदम हमारे आगे से आता है तो हमारा कैमरा हाथी में है। तो दोस्तों अब हम गधेरे में पहुंच चुके हैं। यही वो गधेरा है जहां सबसे ज्यादा जोंक होते हैं। काफी ठंडा पानी है यहाँ पे। यहाँ पर जो पानी आया हुआ है बहुत ही ठंडा पानी, बहुत ही कोल्ड। तो दोस्तों आपको हम पहले पानी दिखाते हैं जो कि बहुत ही ठंडा पानी इसमें हो रखा है और किस तरीके से यह पानी नीचे को अपना रास्ते जा रहा है ये दिखाते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह पानी की तस्वीर और हमको इस पानी में चल के इतना आनंद आता है दोस्तों, जिसको देख के हमको बहुत ही सुकून मिलता है। आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत। और भी ये देखिए पूरा ऊपर से पानी आ रहा है और यहाँ तक आ चुका है। और भी हमको जंगल में ऐसी अनेक चीजें मिली जिसे हम आपको दिखाई देना नहीं रह सकते। सबसे पहले हमको इसी नदी के किनारे एक छोटा सा पौधा दिखाई दिया जिसे चलमल कहते हैं और इसकी पहले से खटाई यानी कि आज की चटनी बनाई जाती थी जो कि बहुत ही अच्छी होती थी। इस चटनी में नींबू डाला जाता था और मसाले डाल के बहुत ही बढ़िया चटनी बनाई जाती थी। आज तो ऐसी चटनी देखने को भी नहीं मिलती है। और भी अनेक चीज हमको इस जंगल में देखने को मिला जो कि बहुत ही अच्छा लगा। आपको सामने दिखाई दे रहा होगा जंगली फूल दिखाई दे रहे होंगे। ये फूल बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं और यह फूल अपने आप इतना फैल जाता है, इसको फैलाने की जरूरत नहीं पड़ती, लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, अपने आप अपनी जगह अपने क्षेत्रफल को लगातार बढ़ाते रहता है। ये देख सकते हैं यह कुरी का पेड़ है और यह बहुत ही बढ़िया फूल है। तो यहाँ पर विनोद दुमका जी इन पहाड़ों का गधेरों में चल रहे हैं और हम लगातार इसलिए ऊपर को जा रहे हैं, हमको लगता है ऊपर कोई और जीव मिल सकता है जिसको हम आपको दिखा सकते हैं और आपको देख के अच्छा लगेगा, इसलिए हमको ऊपर को जाना पड़ रहा है और जाते हैं लगातार। खतरनाक ये क्षेत्र है, यहाँ फ्रूट के पेड़ भी लगे हुए हैं, इसमें दाने तो कम ही दिखाई दे रहे हैं, फिर भी जो दाने बचे हुए हैं उनको दिखाते हैं। देखिए मकड़ी ने इसमें अपना घर बना रखा है। ये देखिए आपको ये फल दिखाई दे रहा होगा, यह बहुत ही मीठा फल है जो छोटा सेब कह सकते हैं आप। आकार में बहुत छोटा होता है लेकिन सेब जितना मीठा होता है। इसमें आपको दिखाई दे रहे होंगे बहुत सारे लगे हुए हैं जो कि बहुत सुंदर फल है यहाँ का और इसको खाके बड़ा ही आनंद आता है। ये देख सकते हैं आप, यह फल यहाँ घिंगारू के नाम से जाना जाता है और हम भी इसको खाते हैं, तो बहुत ही बढ़िया फल ये होता है। हमने खाया जो कि बहुत ही मीठा है, बहुत ही सुंदर यह फल। कांटेदार पेड़ होता है इसका, बहुत ही बेहतरीन पेड़। और इससे आगे अब हम फिर नए चीजों की तलाश में जा रहे हैं दोस्तों। आज हमको कुछ पता नहीं है कि आके हमको क्या मिलने वाला है और हम किस उद्देश्य से इन जंगलों में घूम रहे हैं। हमारा उद्देश्य बस यह है कि जो भी हमको बेहतरीन चीजें, फल, जीव जंतु मिलेंगे हम सीधे आपको उनसे जोड़ेंगे। तो इन जंगलों के बीच में बहुत ही आनंदमय माहौल। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि रहना है तो पहाड़ों की इन खूबसूरत वादियों में रहो, प्लेन में क्या रखा है, पानी पीना है तो पहाड़ों का ठंडा पानी पियो, फ्रीजर में क्या रखा है। वाह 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 वाह। तो दोस्तों अब हम आपको जोंक के काटने की स्टाइल बताते हैं। इस तरीके से ये मानव शरीर में चिपक जाते हैं और इनका मुंह ऊपर की साइड को है, ये उनका मुंह है और ये उनका पीठ है
और मुंह से वे काटते हैं और वहां से ब्लड निकाल देते हैं। तो आपने देखा ये इस तरीके से निकालिए इसको, इसके मुंह को खिसकाया गया और इसको नीचे डाल दीजिए सर। तो जोशी जी, आपने हमारे देखने वालों को ये वीडियो दिखाई, तो आप बता सकते हैं कि जोंकों से बचने का कोई उपाय? हाँ, मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर आपको ये जोंक लगते हैं तो इनसे बचने के बहुत ही आसान से उपाय हैं, जो कि घरेलू उपाय हैं। सबसे पहले आप अपने पाँव में जो सरसों का तेल होता है उसको नमक के साथ मिला के लगा लें, जिससे वे चढ़ेंगे, वे चिकनाहट जो सरसों के तेल में होती है उससे जोंक नीचे गिर जाएंगे। और दूसरा उपाय यह होता है कि नमक वे खाएंगे तो नमक का उनको नशा लगता है, जिससे वे अपने आप नीचे ज़मीन में गिर जाते हैं। और सबसे सटीक उपाय, जो तंबाकू के पेड़ होते हैं उनके तंबाकू को पत्तों को अपने किसी चीज़ में रगड़ के या हाथ में ही रगड़ के अपने पाँव में लगा लें, जिससे जोंक नहीं लगती हैं। इस तरीके से जोंकों से बचा जा सकता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ा सी पसंद आई तो आप हमारी वीडियो में लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा करें। सभी लोगों को इस वीडियो को दिखाएं और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जब आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो बेल आइकन को भी अवश्य प्रेस करें। तो मिलते हैं दोस्तों आपको एक नई और भी इंटरेस्टिंग वीडियो लेके। तब तक के लिए नमस्कार। आप हमारे लिए इसी तरह प्यार बनाए रहें, सदा खुश रहें। जय हिंद, जय उत्तराखंड, जय भारत।